नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है चैनल मेडिसिन ज्ञान पे। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए वीडियो लाई हूँ टैबलेट एजिट्रेक्स 250 टैबलेट के बारे में, जो कि एक एंटीबायोटिक दवा है जिसमें सक्रिय घटक एजिथ्रोमाइसिन 250 मिलीग्राम में है। यह दवा बैक्टीरिया से होने वाले विभिन्न संक्रमणों के उपचार में उपयोग किया जाता है। दोस्तों, आइए विस्तार में जानते हैं दवा के उपयोग और फ़ायदे के बारे में। एजिट्रेक्स 250 टैबलेट का उपयोग कुछ विशेष स्थितियों में किया जाता है, जैसे कि श्वसन तंत्र के संक्रमण यानी फेफड़े, गले और नाक में होने वाले संक्रमण के इलाज में, त्वचा और आँखों के बैक्टीरियल संक्रमण में, कान के संक्रमण यानी ओटिटिस मीडिया संक्रमण के दौरान एवं पेट और आंतों के संक्रमण में भी इस्तेमाल की जाती है यह दवा। साथ में टाइफाइड के बुखार को ठीक करने में व मूत्र मार्ग के संक्रमण के इलाज में भी उपयोग की जाती है एजिट्रेक्स 250 टैबलेट। अब दोस्तों, खुराक के बारे में बात करूं तो खुराक और अवधि डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लेनी चाहिए आपको। सामान्यतः इसे भोजन से 1 घंटे पहले या 2 घंटे बाद लिया जाता है। दोस्तों, जानते हैं दवा के क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। दवा को लेने से उल्टी, मितली, पेट में दर्द, सिर में दर्द एवं दस्त भी लग सकते हैं। यदि दुष्प्रभाव गंभीर या लंबे रूप की तरह आपको महसूस होता है तो डॉक्टर को तुरंत इन्फॉर्म करें। जानते हैं अब सावधानियां और चेतावनियां क्या हैं इस दवा के इस्तेमाल के दौरान। यदि आपको पहले कभी एजिथ्रोमाइसिन से एलर्जी या यकृत यानी लिवर संबंधी समस्या रही है तो दवा का उपयोग ना करें। गर्भावस्था में और स्तनपान के दौरान इस दवा का उपयोग केवल डॉक्टर की सलाह पर ही करें। किडनी या लिवर की समस्याओं वाले रोगियों में इस दवा का उपयोग सावधानी से ही करना चाहिए। शराब का सेवन इस दवा के साथ नहीं करना चाहिए बिल्कुल। दोस्तों, अगर मैं इस दवा की MRP यानी कीमत की बात करूं तो यह 10 से 11 रुपये प्रति टैबलेट है। यह विभिन्न स्थानों के हिसाब से भिन्न हो सकती है कीमत। अगर मैं वैकल्पिक दवाओं के बारे में यानी कि सब्स्टिट्यूट्स के बारे में बात करूं तो शामिल हैं एजीमैक्स 250, एजेक्स 250, एजिटल 250 एवं एजिकिम 250। दोस्तों, वैकल्पिक दवाओं के लिए मैं हर वीडियो में अपने दर्शकों को यही सलाह देती हूँ कि यदि आपको कोई दवा नहीं मिल रही या उसका सब्स्टिट्यूट आपको मिल रहा है तो भी आपने डॉक्टर की सलाह पर ही कोई भी दवा का सेवन करना है। डॉक्टर इसे लिखवा लें पर्ची पर, अपने डॉक्टर की स्टैम्प उस पर ज़रूर लगवाएं। कोई भी दवा का उपयोग आप खुद से बिल्कुल भी मत करिएगा। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको सिर्फ नॉलेज यानी कुछ दवाइयों का ज्ञान देती हूँ। बिल्कुल भी मेरी सलाह पर कोई भी दवा ना लें। डॉक्टर को संपर्क करें, डॉक्टर की पर्ची पर लिखवा कर ही लें। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं इतना ही बात करूँगी। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकॉन दबाएं ताकि आपको रोज़ाना नोटिफिकेशन मिलती रहे मेरी नई वीडियोस के बारे में। नमस्कार।